माय डियर स्टूडेंट्स, वेलकम टू टॉकिंग टेक्सटबुक्स लीविंग नो चाइल्ड बिहाइंड। एंड हम लोग हमारा जो है लास्ट लेक्चर देख रहे हैं, डेल्टा थ्योरी लेक्चर। ठीक है, वी विल बी टॉकिंग अबाउट द इलेक्ट्रिक बेल। तो ये जो इलेक्ट्रिक बेल है, ये हम लोग देख रहे हैं एज अ मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट का एक एप्लीकेशन। ऑलराइट, तो हम लोग इलेक्ट्रिक बेल को आज स्टडी करेंगे, हाउ इट इज़ वर्किंग। राइट, उसका क्या स्ट्रक्चर होता है, क्या उसके पार्ट्स होते हैं, वी विल बी टॉकिंग अबाउट दैट। ऑल्सो वी विल बी टॉकिंग अबाउट द हैज़र्ड्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, सेफ्टी मेजर्स फ्रॉम द इलेक्ट्रिसिटी, हाउ यू कैन सेव योर सेल्फ फ्रॉम इलेक्ट्रिसिटी। दैट इज़ वॉट वी आर गोइंग टू डिस्कस टूडे इटसेल्फ। ऑलराइट, एंड देन दिस इज द लास्ट लेक्चर, दैट्स द थ्योरी लेक्चर, लास्ट थ्योरी लेक्चर ऑफ द चैप्टर। देन वी विल बी लुकिंग फॉरवर्ड टू द रिविजन, and then we'll be doing some Olympiad level questions, and that would be all, and then after we will be going to start the next chapter. All right, that is the good thing, because today we are going to learn about the theoretical things. All right, so you all know that we deal with the 6th, 7th and 8th Olympiads along with the NTSC, NSHS, PRMO and your school examination, which is the most important thing, because school examination to har kisi ko clear karne hote hain. That's why that is also a good thing. All right, if you want any DPP or study material, you can access them through our Telegram channel. You can write our code TTB07 in the search box of the Telegram app. Write that and you will be showing you the list of the Telegram channels of our talking textbooks.in. All right, so tab aapko jo channel milega class 7 ke liye, join that channel and then you can access all the DVPs and study material available over there. All right, now see, this is a team which is helping you a lot. We deal with the science and mathematics Olympiad. Basically we are dealing with the subjects physics, chemistry, bio along with maths and math. And that's why we are focusing on these Olympiads, so that you become capable of cracking those Olympiads along with the school examination. That is our main thing, and that's why we are going to provide you all the lectures, which is free for everyone. So make sure you share with them, so that all the peoples get benefited from these lectures. All right, that is the most important thing. All right, now see, in accordance to that, we have prepared some packages for you all. You have to go on the website www.talkingtextbooks.in. When you go on that website, you will be getting two type of packages, the full one and the test series. So full one is getting you the various things and the important necessary things required to crack the competitive examination. What are these? Number one, that is the comprehensive study material. Why it is so important? Comprehensive study material is important because you need a material that is specific and focused on a specific competitive examination. Got it? That's why this is a needed one for everyone. If you wanna go for the NSO, then you should get the study material for the NSO. All right, that so that you are able to crack that. You will be getting that much type of questions only. All right, you will be getting the questions of that level only, right? That is why a specific and a focused study material is important, is needed. Next, you will be getting the recorded and the live classes. Why these are so important? Because only books will not help you at all. You need some explanations, and that explanation is going to give you through these lectures and the live classes. All right. Now see, the homework submission feature is the third feature, which is also important, because definitely doing homework is the most important thing. If you do not do the homework, that means you are not going to crack any examination. Got that? So you should do the homework. You will be submitting it to us, and then we will be checking that. That is the most important thing in your preparation, because self-study is the most important part of your preparation journey. All right, now see, the next one is the bi-weekly quizzes. You are going to get quizzes, all right, and you are going to attempt that quiz twice a week. All right, so basically you are watching lectures, you are practicing quizzing, you are attempting quizzes, and you are going to get the knowledge about which questions you are going to solve, which questions are tough for you, which topic is tough and easy for you. You are going to get the idea of those things right through these bi-weekly quizzes. And the next thing is the periodic test papers. Periodic test papers will going to give you the idea of the examination you're gonna fight in the end. Alright, so let's say ki aap NSO ke liye prepare kar rahe ho, to NSO ka exact pattern you will be going to get that knowledge from the periodic test papers. You will be getting that much of specific level of question, number of questions, right? And you will be getting all the necessary things you need to know about the NSO or the competitive examination or any competitive examination, right? So these is the most important, and these are the minimum thing.
These are the things like all students need to prepare the competitive examination. So you do not need any extra books, like the variety of books. All right, you just need to understand from a very much focused study material. That would be all right. And that's why these are the minimum things you need to crack any examination. Got that? And now see, if you are not interested in getting any other benefits, you are just interested in testing yourself, then definitely you can go for the test series. Test series, you will be getting the video classes. If you have any query just for that, all right, you will be getting the periodic test papers, you will be getting the bi-weekly quizzes. So these three things are in the test series package. You can definitely buy it, or then only you are going to test yourself. You will be getting the testing solved. All right, that is the most important thing. Now see, if you are serious in buying any package, remember my code CYLIFE. If you write this code, you will be getting a 30% discount on any of the package you buy from talkitexperts.in. Also, if you have any query, if you want to know anything about these packages, you have any query, you have any doubt, you can call us, and the number is 9195490411. Note this number down, call us, and all your queries will be resolved over there. All right, so that is a good thing. All right, you should definitely get all your queries resolved. All right, now it is promise time. Promise yourself you will be watching the whole lecture, you will be making proper notes, and you will be revising on a daily basis. This is the important task. Why it is so important? Because bachcho, revision nahi karoge to fir kaise aage badhoge. Got that? Revision is the most important thing, because hame aage padhna hai, but piche ka bhulna nahi hai. और पीछे का हम जो भूलने का प्रोसेस है उसे कैसे इंश्योर कर सकते हैं कि हम नहीं भूलें, सिर्फ रिवीजन के थ्रू. सो मेक श्योर दैट यू रिवाइज द प्रीवियस चैप्टर्स वी हैव स्टडीड. राइट, दिस इज द चैप्टर नंबर 6. दैट्स व्हाई आई एम गोइंग टू टेल यू दैट दिस चैप्टर 6 शुड नॉट बी लाइक दैट कि आप 5 चैप्टर्स पीछे के भूल जाओ. गॉट दैट? That's why you need to revise those 5 chapters along with the 6th one, so that you remember all the information I give to you and you are able to solve all the questions in the examination. Got that? That is the important thing. वैसे तो सब कुछ important होता है, but revision is the most important, as you can see. अब देखिए, आज के lecture में हम पढ़ने वाले हैं electric bell. Electric bell किस phenomena पे based होती है, कैसे work करती है, क्या structure होता है, कहाँ use आती है, ये चीज़ें आज हम discuss करेंगे along with the hazards of electricity. All right, मतलब electricity क्या एक dangerous चीज़ होती है, अच्छी चीज़ होती है, क्या होती है, we'll be telling that. How you can save yourself from the electricity. All right, कुछ भी अगर उसका कुछ बुरा इफेक्ट होता है, how to save yourself, we will be talking about that, and then we will be solving some questions. All right, that would be so cool. Now see, electric bell, then danger of electricity, then safety measures in using electricity, that is what we are going to discuss today itself. So let's get started. देखो ऐसे दिखती है इलेक्ट्रिक बेल, ऐसी एग्जैक्ट नहीं दिखती है, अलग अलग भी होती है. दैट मीन्स हो सकता है कोई इसका जो गोंग है, हो सकता है कोई इसका स्ट्रक्चर सिल्वर का करे. ऑलराइट, दैट मीन्स सिल्वर मीन्स सिल्वर कलर्ड. ऑलराइट, पेंट सिल्वर, उसका कलर सिल्वर हो. ठीक है, असली चांदी का नहीं बना होना चाहिए, क्योंकि चांदी का बनाने में कोई फ़ायदा नहीं है, है ना. तो देखो इंटरनल स्ट्रक्चर, इफ़ यू वॉन्ट टू सी द इंटरनल स्ट्रक्चर, you can definitely look at this. ये है उसका internal structure. This is the hammer, और यही hammer इस इतने बड़े gong को strike करता है, बार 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 strike करता है, and you get the sound. This is the electric bell, means a bell which works when electricity is passed through it. All right, that's why it is called the electric bell. It works on the basis of electricity. All right, now see. Electric bell is based on the magnetic effect of electric current. So we have studied 3 effect of electric current. The number 1 is the heating effect, number 2 the chemical effect, number 3 the magnetic effect. Magnetic effect per based, this is the structure, or you can say this electric bell is the application of the magnetic effect of electric current, you can say that. All right, so just remember this figure, this is going to be very interesting. All right, so सबसे first चीज़, हम अगर पूछेंगे आपसे कि electric bell किस principle पे काम करता है. All right, if we talk about the principle on which electric bell works, you should definitely know that, what is it? This is the magnetic effect of electric current.
Magnetic effect of electric current. Alright, note this down. You need to understand that this electric bell works on the magnetic effect of electric current. It uses the magnetic effect of electric current. Basically, that's how it is going to work. And we will be looking forward to that because we are going to discuss the exact working of this electric bell. Alright, now let's move on to the next. Now see how it works. Can you see the hammer striking the gong? Now it is a slow process. Asli mein itna slow nahi hota hai. Alright, reality mein it is very fast. Alright, but see, what is it happening here? Alright, kya ho raha hai yahan pe? Ye important cheez hai. Mention it. As you can see here, ye jo hammer hai, isse connected, this is a rod. Aur ye jo rod hota hai, ye niche upar hota hai actually. And what happens then? Kya hota hai? Dekho. ये नीचे आता है, कनेक्शन लूज होता है, अगेन ऊपर जाता है, फिर नीचे आता है, एंड जस्ट बिकॉज ऑफ दिस, दिस इज आल्सो गोइंग अप एंड डाउन एंड इट इज स्ट्राइकिंग अगेन एंड अगेन द गॉन्ग, राइट? दैट इज द एक्चुअली वर्किंग ऑफ द इलेक्ट्रिक बेल. एक्चुअली दिस वर्क्स लाइक दिस. दीज एरोज आर शोइंग यू द डायरेक्शन ऑफ द करंट. वेन एवर देयर इज करंट, इट इज शोइंग यू द करंट. ऑलराइट, एंड देन इट इज शोइंग यू द नेक्स्ट स्टेप, दैट इज द मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट. ऑलराइट, now let's see how you can make it work. All right, to dekho, sabse pehle agar tum working dekhna chahte ho, uske pehle hum iska structure dekhte hain. Structure mein kya kya hota hai, you should know the terminology first. To dekho, ye kya hota hai, this is gong. theek hai, ye metal ka bana hota hai gong, because we know that metal ke paas aisa property hota hai ki wo ek sound create kar sake, right? Ek existing sound create kar sake. Alright, ye uska property hota hai, metallic property hota hai. Theek hai, so you can see this, hai na, this is the gong. This is made up of a metal, any metal. Either it can be steel, it can be iron, it can be another things too, copper ka bhi ho sakta hai, alright. So we need this metal only, theek hai, this is the gong. Now this is a striker or you can say hammer. Alright, this is a striker or hammer. ये क्या करता है? ये बार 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 उसको स्ट्राइक करता है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे स्ट्राइक करता है, इसीलिए इसका नाम हमने स्ट्राइकर रख दिया है. ठीक है, और ऐसा मत बोलना कि ये कैरम बोर्ड का स्ट्राइकर है. ये कैरम बोर्ड का स्ट्राइकर नहीं है, ये एक मेटल का बना स्ट्राइकर है. मेटल को मेटल से जब टन करेंगे तो ऐसी आवाज आएगी, दैट्स वाई इट इज देयर. ठीक है, अब देखो ध्यान से, ये जो स्ट्राइकर कनेक्टेड है, ये इस सॉफ्ट आयरन आर्मेचर से कनेक्टेड है. ऑलराइट, एज यू कैन सी हियर. ठीक है, अब एक बात ध्यान से सुनो, ये जो सॉफ्ट आयरन आर्मेचर आप देख रहे हैं, ठीक है, ये देखो कनेक्टेड है किससे. ऊपर अगर हम जाएंगे, सो इट इज कनेक्टेड लाइक दिस. दीज ब्लू थिंग्स यू कैन सी हियर, दीज आर द कॉन्टैक्ट्स. ठीक है, दीज आर कॉल्ड द कॉन्टैक्ट. इन दोनों कॉन्टैक्ट के ऊपर देयर इज एन एडजस्टिंग स्क्रू. ये एडजस्टिंग स्क्रू का मेटालिक पार्ट इज कनेक्टेड थ्रू अ वायर एंड इट इज कनेक्टेड थ्रू अ सेल. इट कैन हैव अ बैटरी और एन इलेक्ट्रिक सोर्स, एनीथिंग. ऑलराइट, नाउ यू कैन सी द स्विच एंड देन यू कैन सी द वायर इज गोइंग इनसाइड एंड इट इज मेकिंग व्हाट. दीज आर द इलेक्ट्रोमैग्नेट्स. एज वी हैव स्टडीड, देयर आर सो मेनी टर्न्स ऑफ कॉइल ऑन दिस आयरन. As you can see here, this is the electromagnet and this electromagnet is going to show you the magnetic effect of electric current. All right, now see this wire, after wrapping on these things, the wire is continue to go on like this and it is connected to this soft iron armature. Do you get it? You are going to get a whole circuit which is made up of conductor because there is a need to flow of the current. ये पूरा का पूरा structure किसका बना हुआ होता है? Actually, में this is made up of the conductors. There is no any insulator between them. Now, let me tell you what happens whenever we do the things, right? सबसे पहले हम क्या करते हैं? बैटरी हमारे पास ऑलरेडी कनेक्टेड है. नंबर वन स्टेप, स्विच को ऑन करेंगे. जैसे ही हमने स्विच को ऑन किया, there would be the current. करंट होगा कि नहीं होगा? All right. Now, ये जो करंट है एक्चुअली में क्या होगा? पूरे के पूरे सर्किट में जाएगा. सर्किट में जाने से क्या होगा? एज यू कैन सी हियर, दीज आर द इलेक्ट्रोमैग्नेट. जैसे ही इनके अंदर करंट जाएगा, ये दोनों जो सॉफ्ट आयरन्स हैं, ये क्या बन जाएंगे? इनके पास अट्रैक्टिंग प्रॉपर्टी आ जाएगी. दे विल अट्रैक्ट. एंड क्या अट्रैक्ट करेंगे? इनके पास कोई ऑप्शन नहीं है, सो दे विल अट्रैक्ट दिस आर्मेचर.
ये जो आर्मेचर आप देख रहे हैं ना, ये अट्रैक्ट होके नीचे आ जाएगा, ठीक है। जैसे ही ये नीचे आया, ऊपर का कॉन्टेक्ट टूट गया। अब ऊपर का कॉन्टेक्ट टूट गया, इसका मतलब सर्किट ब्रेक, करंट अपने आप बंद हो गया। हमने स्विच अभी भी ऑन करके रखा हुआ है, फिर भी करंट बंद हो गया। ड्यू टू दैट, जब करंट बंद हो गया तो इस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक की जो अट्रैक्टिंग प्रॉपर्टी, वो फिनिश हो गई। फिनिश हुई कि नहीं हुई? जब वो अट्रैक्टिंग प्रॉपर्टी फिनिश हो गई, तो ये आर्मेचर नीचे स्टिक नहीं होगा, ये ऊपर चला जाएगा, ठीक है। अब जैसे ही ऊपर गया, वापस से कॉन्टैक्ट अपने आप चिपक गए ना, दे आर गोइंग टू कनेक्ट, तो वापस से कनेक्ट हो गए। जैसे ये कनेक्ट हुआ, जो करंट फ्लो हो रहा था उसका क्लोज पाथ हो गया। तो अब क्या होगा, जैसे ही ये कनेक्ट हुआ, वैसे ही वापस से पूरा करंट फ्लो होने लगेगा। अगेन ये दोनों क्या बन जाएंगी, ये इन दोनों के पास इलेक्ट्रोमैग्नेट बन जाएंगी, एंड दे विल अट्रैक्ट दिस आयरन कोर। अगेन ये नीचे आएगा, जैसे ही नीचे आया ऊपर का कॉन्टेक्ट फिर से ब्रेक, राइट। जैसे ये नीचे आया, इसके साथ साथ स्ट्राइकर भी नीचे आता है, और एक बार वो स्ट्राइक करता है, फिर क्या हुआ, कॉन्टेक्ट टूट गया। कॉन्टेक्ट टूटने से करंट स्टॉप, करंट स्टॉप तो ये इलेक्ट्रोमैग्नेट बंद, ये वापस ऊपर चला गया, ठीक है। फिर जैसे ही ऊपर गया, वापस कॉन्टेक्ट हो गए, करंट फिर से फ्लो होने लगा, फिर से ये इलेक्ट्रोमैग्नेट बना, दिस विल अट्रैक्ट लाइक दिस। और बार बार यही काम होते रहता है, बार बार यही काम होते रहता है। ये जो हमारा सॉफ्ट आयरन है एंड दिस इलेक्ट्रोमैग्नेट, दीज आर द मेन थिंग्स। ये दोनों क्या है, ये मेन इंपॉर्टेंट थिंग्स हैं। जैसे ही करंट फ्लो होगा, ये दोनों बन जाएंगे इलेक्ट्रोमैग्नेट, इसको अट्रैक्ट करेंगी, स्ट्राइकर स्ट्राइक करेगा, ठीक है। जैसे ही नीचे आए, ऊपर का कॉन्टेक्ट हट गया, हटने के बाद करंट फ्लो होना बंद हो गया, बिकॉज सर्किट ब्रेक हो गया, राइट। फ्रॉम हियर करंट फ्लो होना बंद हो गया। जैसे ही करंट फ्लो होना बंद हुआ, वैसे ही क्या होगा, ये इलेक्ट्रोमैग्नेट बनने बंद हो गए। जैसे ही इलेक्ट्रोमैग्नेट बनने बंद हो गए, तो इनका अट्रैक्शन प्रॉपर्टी फिनिश, प्रॉपर्टी फिनिश होते ये जो नीचे था, ये जो आयरन का था, ये नीचे था, अब ये ऊपर चला जाएगा, ठीक है। जैसे ही ऊपर गया, वापस से ये कॉन्टेक्ट में आ गए, करंट फिर से फ्लो होने लग गया, वापस से इलेक्ट्रोमैग्नेट बन गया, एंड जैसे ही इलेक्ट्रोमैग्नेट बन गया, आर्मेचर फिर से अट्रैक्ट होगा, स्ट्राइकर फिर से स्ट्राइक करेगा, एंड दिस प्रोसेस गोज ऑन एंड ऑन एंड ऑन, ठीक है। ये प्रोसेस कंटिन्यूसली चलता रहता है। सो व्हाट आर द मेन पार्ट्स नीडेड इनसाइड दिस इलेक्ट्रिक बेल? तो देखो, सॉफ्ट आयरन आर्मेचर जो कि अट्रैक्ट होता है, ठीक है, फिर वापस अट्रैक्ट होता है, फिर हट जाता है, ठीक है। यू नीड कॉन्टैक्ट्स, कॉन्टैक्ट्स बहुत ज़रूरी है, बिकॉज ये एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं ऑफ, यू कैन से ब्रेकिंग द सर्किट, राइट। ये इंपॉर्टेंट करते हैं रोल प्ले। स्ट्राइकर, दिस स्ट्राइक्स द गोंग, गोंग नीडेड है, स्विच नीडेड है, इलेक्ट्रोमैग्नेट बहुत ज़रूरी है, ठीक है, और इलेक्ट्रिसिटी का सोर्स बहुत ज़रूरी है। विदाउट इलेक्ट्रिसिटी दिस इज नॉट गोइंग टू वर्क एट ऑल। ऑलराइट, सो मुझे वापस से आपको जो है दिखाना चाहिए, ठीक है। सो लेट्स ऑब्जर्व दिस, देखो क्या हो रहा है। ये वाला जो वापस आर्मेचर है, सॉफ्ट आयरन का आर्मेचर, ऊपर जाता है नीचे आता है, ऊपर जाता है नीचे आता है। एज यू कैन सी हियर ये कॉन्टैक्ट ब्रेक होता है, वापस जाता है, ब्रेक हो जाता है, वापस जाता है, ठीक है। देखो जब जब भी कनेक्ट कर रहा है, यू आर सीइंग द एरो, जब हट जाता है यू आर नॉट सीइंग द एरो, है ना। तो यहाँ पे मेन इंपॉर्टेंट क्या हो रहा है, जैसे जैसे जब भी कॉन्टेक्ट आते हैं तो करंट फ्लो होता है, जैसे नीचे आता है नो करंट, ऊपर जाता है फिर से करंट, नीचे आता है नो करंट। इसी तरीके से जो इलेक्ट्रोमैग्नेट होती है, वो क्या करती है, अपनी अट्रैक्शन की प्रॉपर्टी लूज करती है, गेन करती है, लूज करती है, गेन करती है, लूज करती है, गेन करती है, और ये बहुत ज़्यादा टाइम बार करती है। मीन्स जब आप इलेक्ट्रिक बेल का रियल में वर्किंग देखो, तो इट गोज लाइक दिस, सो फास्ट, दैट मीन्स इतना ज़्यादा फास्ट चलता है, दैट मीन्स बहुत जल्दी जल्दी ये इलेक्ट्रोमैग्नेट नो इलेक्ट्रोमैग्नेट, इलेक्ट्रोमैग्नेट नो इलेक्ट्रोमैग्नेट होता रहता है, राइट। और ये इतना धीरे धीरे ऊपर नीचे नहीं जाते, दे आर गोइंग वेरी फास्ट, वेरी फास्ट, वेरी फास्ट, राइट। दैट इज द मेन थिंग यहाँ पे, जो हमारा मेन इफेक्ट एज यू कैन सी है, ठीक है। तो आप इसको ऑब्जर्व करो, एंड देन वी विल बी अंडरस्टैंडिंग द वर्किंग विद सो मच डेप्थ। ऑलराइट, नाउ लेट्स स्टार्ट द वर्किंग, ठीक है। इसका जो वर्किंग है,
एक्सप्लेन करते हैं स्टेप बाय स्टेप, ठीक है. When the switch of an electric bell is pressed, हमने कौन सा स्विच प्रेस किया है? This one, ठीक है, इसे हमने प्रेस किया है, that means we made that on, we on the switch. The circuit is completed, पूरा सर्किट क्या हो जाता है? Complete हो जाता है, alright? And the current flows through the coils of the electromagnet. जैसे ही हमने यहाँ पे स्विच ऑन किया, क्या हुआ यहाँ पे? जो पूरा पाथ होना चाहिए, दो कंडीशंस होनी चाहिए इलेक्ट्रिक करंट को फ्लो करने के लिए. नंबर वन, क्या कंडीशन होना चाहिए? नंबर वन ये कंडीशन होना चाहिए द सर्किट मस्ट बी क्लोज्ड होना चाहिए. तो जैसे ही आप यहाँ से स्विच ऑन करेंगे, पूरा का पूरा सर्किट क्लोज हो जाएगा. एंड देयर आर कंडक्टर्स, दैट इज द सेकेंड कंडीशन. सो देयर आर टोटली कंडक्टर्स हियर, नो इंसुलेटर, एंड दैट्स व्हाई करंट विल स्टार्ट टू फ्लो. ठीक है, करंट क्या करेगा? जैसे आप स्विच ऑन करेंगे, सर्किट कंप्लीट हो जाएगा, सर्किट क्लोज बन जाएगा, एंड द करंट विल स्टार्ट टू फ्लो. अब करंट कैसे फ्लो होगा? दीज जो हमने जो बनाया है इलेक्ट्रोमैग्नेट, ये जो कॉयल्स बन रही हैं, जो टर्न्स हैं, करंट इन टर्न्स के अंदर से फ्लो करेगा, राइट? पूरा में करंट फ्लो करेगा, राइट? तो इनमें भी करेगा, डेफिनेट सी बात है, राइट? इट गेट्स मैग्नेटाइज्ड. अब क्या होगा? जैसे ही इन कॉयल्स के अंदर करंट पहुंचा, जैसे ही इन कॉइल्स के अंदर करंट पहुंचा, वैसे ही क्या हुआ? ये जो हमारे आयरन है जो हमने अंदर लगाए हुए हैं, जिसके बाहर हमने क्या किया हुआ, इलेक्ट्रोमैग्नेट के कॉइल्स को लगाया हुआ है बाहर, उन दोनों में क्या होगा? मैग्नेटाइज हो जाएंगे. उनका क्या प्रॉपर्टी बन जाएगा? उनके पास अट्रैक्टिंग प्रॉपर्टी आ जाएगा, ठीक है. एंड अट्रैक्ट्स द आयरन स्ट्रिप टूवर्ड्स इटसेल्फ. और क्या करेंगे? क्योंकि इन दोनों के पास अब अट्रैक्टिंग का प्रॉपर्टी आ चुका है, किसकी वजह से? यहाँ पर इन कॉयल्स में जाने वाले करंट की वजह से, राइट? तो जैसे ही इन दोनों में करंट जाएगा, वैसे ही क्या होगा? ये जो ग्रे कलर के आप देख रहे हैं, दीज आयरन, ठीक है, इनके अंदर, इनके पास जो है एक अट्रैक्टिंग प्रॉपर्टी आ जाएगी, ड्यू टू विच वो आयरन की चीज़ें अट्रैक्ट करने लगेंगे. और इनके ठीक ऊपर ये है आयरन की स्ट्रिप. तो ये जो आयरन की स्ट्रिप है, एक्चुअली में उसको अट्रैक्ट करेंगे अपनी तरफ, ठीक है. सो दे विल अट्रैक्ट द आयरन स्ट्रिप्स टूवर्ड्स देम, ठीक है. दिस ब्रिंग्स द हैमर इन कॉन्टैक्ट विद द गोंग एंड द साउंड ऑफ द बैल इज हर्ड. अब देखो, क्योंकि ये वाली जो आयरन की स्ट्रिप है, ये नीचे आएगी, तो इस आयरन की स्ट्रिप से कनेक्टेड जो आपको स्ट्राइकर दिख रहा है, ये भी नीचे आएगा, समझे? तो जब ये नीचे आएगा, इट विल स्ट्राइक द गोंग एंड यू विल गेट अ साउंड ऑफ द इलेक्ट्रिक बैल विच स्ट्राइक्स द गोंग. Alright, so this is the starting one. ठीक है, अभी हमने start किया. What we did actually, हमने switch को on किया, right? जैसे ही हमने switch को on किया, what happens? पूरे circuit close बन गया है. Electric current will start to flow. All and then these two coils will behave as an electromagnet. They get the property of the attracting iron pieces. And there is an iron strip above them which is attracted towards them. Then the hammer or the striker attached to this strip going to strike the gong and you will get a sound. Right? Now, next step. What is that? Due to the displacement of the iron strip from its original position, it loses contact with the contact screw due to which the circuit of the electromagnet breaks. Ab dekho. जैसे ही ये आयरन स्ट्रिप नीचे आई, यहां से एज यू कैन सी हियर कॉन्टेक्ट टूट जाएगा, किससे? स्क्रू से. ऑलराइट, तो जैसे ही ये स्ट्रिप नीचे जाएगी, इससे कनेक्टेड ये जो कॉन्टेक्ट है, ये भी नीचे चला जाएगा. ऑलराइट, एंड जैसे ये नीचे जाएंगे, अबव इस स्क्रू से जो कॉन्टेक्ट है, वो ब्रेक हो जाएगा, राइट? ड्यू टू विच, बिकॉज इट विल ब्रेक, इसकी वजह से क्या हुआ? पूरा का पूरा सर्किट ब्रेक हो गया. ड्यू टू दैट नाउ देयर इज नो करंट. ऑलराइट, करंट स्टॉप्स फ्लोइंग एंड द इलेक्ट्रोमैग्नेट लूज इट्स मैग्नेटिज्म. जैसे ही ये नीचे आएगा, यहां से कॉन्टैक्ट टूट जाएगा. ड्यू टू दिस करंट फ्लो होना स्टॉप हो जाएगा. ऑलराइट, ड्यू टू विच करंट फ्लो होना बंद हो गया, तो इसका मतलब इन दोनों की जो अट्रैक्टिंग प्रॉपर्टी थी, वो कैसी हो गई? खत्म हो गई. अब वो अट्रैक्ट नहीं कर रहे हैं. जब उनका अट्रैक्टिंग प्रॉपर्टी फिनिश हो गया, तो ये आयरन स्ट्रिप वापस अपनी प्लेस पे चले जाएगी. ऑलराइट, वापस अपनी प्लेस पे चल जाएगी. हेंस द आयरन स्ट्रिप्स कम बैक टू इट्स ओरिजिनल पोजीशन
विच वंस अगेन कम्प्लीट्स द सर्कल. जैसे ही आयरन स्ट्रिप वापस अपनी पोजीशन पे चली गई तो क्या हुआ, जैसे ही अपने पोजीशन पे वापस चली गई व्हाट हैपेंस, क्या हुआ, वापस से सर्किट कंप्लीट हो गया. ऑलराइट, एंड जब क्योंकि सर्किट कंप्लीट हो गया इट विल अगेन स्टार्ट्स टू फ्लो, व्हाट, करंट विल अगेन स्टार्ट्स टू फ्लो. ऑलराइट, बिकॉज अगेन सर्किट कंप्लीट हो गया. ऑलराइट, नाउ लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट. The entire process is repeated as long as the switch is kept pressed. ये पूरा process, नीचे जाने का ऊपर जाने का, नीचे जाने का ऊपर जाने का, ये पूरा process तब तक चलता रहेगा जब तक आप switch को on रखते हैं. जैसे ही आपने switch को off किया whole system will go stop. Alright? क्योंकि जब जब आप जो है switch को on रखेंगे तभी तब ये electromagnet बनेगा, इट विल अट्रैक्ट, ब्रेकिंग होगा यहाँ से, सो इट विल रिपेल, आई मीन टू से कि वो अब अट्रैक्शन प्रॉपर्टी लूज हो जाएगा. ऑलराइट, इट विल कम बैक टू इट ओरिजिनल पोजीशन. जैसे ही ओरिजिनल पोजीशन पे गया फिर से जो है इलेक्ट्रिक सर्किट कंप्लीट हो गया, वापस से दोनों इलेक्ट्रोमैग्नेट बन गए, अगेन दे विल अट्रैक्टेड टूवर्ड्स दैम. राइट, एंड दिस हैपन्स, द हैमर वुड स्ट्राइक द गोंग अगेन एंड अगेन एंड अगेन, द रिंगिंग ऑफ द बैल वुड बी हर्ड. जब जब स्ट्राइकर जो है स्ट्राइक करेगा गोंग को तब तब आपको जो वॉइस है बेल की, साउंड है, वो आपको सुनाई देगी. ऑलराइट, सो दिस इज द वर्किंग ऑलराइट ऑफ द इलेक्ट्रिक बेल. मेक श्योर यू नोट दैट डाउन. तो मैं फर्स्ट पेज आपके लिए, फर्स्ट स्लाइड जो है वो हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है. दिस इज द फर्स्ट स्लाइड, मेक श्योर यू नोट दैट. अब मैं क्या कर रही हूँ, अब मैं नेक्स्ट स्लाइड आपके लिए बता रही हूँ. वर्किंग का नेक्स्ट स्लाइड जो है वो है ये, ठीक है. इसको अभी आप नोट करें. ऑलराइट, कर लिया सभी ने. Alright, now I'm going to show you the next and the last slide. ठीक है, इसको भी फटाफट से नोट करें and then we will be working or we will be seeing the next thing. Alright, now let's see the next thing, that is the danger of electricity. ठीक है, मतलब किस तरीके से हमको नुकसान पहुंचा सकती है electricity. Let's look forward to that. So one thing that I want to tell you, if the current happens to pass through the heart, it causes the heart muscles to contract and generally death occurs. So देखो, कभी भी गलती से भी अगर तुम्हारे दिल से electric current चला जाए, pass on हो, सो वट हैपन्स एक्चुअली, देखो जैसे ही जो करंट है वो तुम्हारे हार्ट में से जाएगा, वट एल हैपन, आपकी जो मसल्स हैं, जो आपकी हार्ट मसल्स हैं, और यू कैन सी द वेन्स एंड द आर्टरीज, वो कैसे हो जाएंगी, कॉन्ट्रैक्ट हो जाएंगी, ड्यू टू विच दे विल कॉन्ट्रैक्ट, एंड ड्यू टू विच जो करंट है जो उसमें से पास ऑन होगा, ड्यू टू दैट ओनली जो आपकी मसल्स हैं दे विल कॉन्ट्रैक्ट. कॉन्ट्रैक्ट होने की वजह से जो ब्लड है वो उसके अंदर से नहीं फ्लो कर पाएगा एंड आपका जो हार्ट है दैट विल स्टॉप वर्किंग एंड नाउ देन हैपेंस टू बी डेथ अकर. सो दिस इज सो मच डेंजरस इफ इट हैपेंस टू क्रॉस योर हार्ट. ऑलराइट, दैट इज द बैड थिंग आई वुड से. नेक्स्ट आप देख सकते हैं, अ स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक शॉक कैन गिव अ बॉडी अ बिग शॉक दैट कैन डैमेज द बॉडी सेल्स. Such a shock occurs on touching a live electric wire suddenly. So basically, you should get that. Do not touch the live wire. All right. अगर आप उसको छू लेते हैं, अगर आप उसको टच कर लेते हैं, तो इलेक्ट्रिसिटी आपके बॉडी के थ्रू जाएगी. एंड जब वो जाएगी, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा अमाउंट में होगा, राइट,
दैट्स वाई वो आपके बॉडी के पूरे सेल्स हैं उनको डैमेज कर देगी, ड्यू टू विच योर बॉडी विल गेट बर्न एंड देन डेफिनेटली यू नो वॉट हैपन्स नेक्स्ट. ऑलराइट, सो मेक श्योर दैट यू डू नॉट टच द लाइव इलेक्ट्रिक वायर. ऑलराइट, यू डू इवन यू नो वॉट, एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक शॉक कैन डेफिनेटली किल यू, बट अ लिटिल बिट ऑफ शॉक इज नॉट दैट मच डेंजरस. ऑलराइट, सो अगर आपको जैसे कभी कभी ऐसा होता है किसी मेटालिक जैसे आप बोल सकते हैं, अगर किसी के घर में प्रॉपर अर्थिंग नहीं होती है, है ना, तो क्या हो सकता है किसी भी मेटालिक इंस्ट्रूमेंट में करंट आ सकता है. फॉर एग्जाम्पल कि कूलर्स की बॉडी जैसे होती है, तो कूलर्स की बॉडी मेटालिक होती है, राइट, जिसकी वजह से अब तो कई सारे प्लास्टिक के बॉडी वाले भी कूलर्स आते हैं, बट पहले क्या होता था, स्टार्टिंग में आयरन के बने होते थे, जिसकी वजह से आयरन में करंट आना बहुत ईजी होता है बिकॉज इट इज़ अ मेटल, राइट, और उसकी वजह से कभी कभी छोटे मोटे झटके लग जाते हैं. और राइट, टू मेक श्योर कि आपके घर में प्रॉपर अर्थिंग हो, ड्यू टू विच जो बॉडी है मेटालिक बॉडी है किसी भी अप्लायंस की, तो उसमें करंट नहीं आएगा एंड यू विल बी सेफ फ्रॉम दैट. और राइट, यू मेक श्योर यू डू दैट. नेक्स्ट, यू कैन सी हियर, हैंडलिंग इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज इन वेट प्लेसेस इज वेरी डेंजरस बिकॉज वाटर कंडक्ट्स इलेक्ट्रिक करंट. If you are touching the electrical appliances or you are handling them in with wet hands or in wet places, remember to take the correct measures to do that, right? Because that can be very much dangerous because the water will conduct electricity and it give you a shock. All right. नेक्स्ट थिंग आप देख सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी को टर्न डेंजरस ड्यू टू लूज कनेक्शन इन स्विचेस, इम्प्रॉपर वायरिंग, ओवरलोडिंग दैट इज पासिंग एक्सेस करंट अबव द रेटेड कैपेसिटी एंड इम्प्रॉपर अर्थिंग. सो इम्प्रॉपर अर्थिंग तो आपको जो है नुकसानदायक है, ठीक है, मेक श्योर देयर इज प्रॉपर अर्थिंग इन योर हाउस. नेक्स्ट, यू कैन सी जितने भी कनेक्शंस आपके घर में हैं वो सारे के सारे प्रॉपर होने चाहिए, राइट, लूज कनेक्शंस में आपको नुकसान हो सकता है. ऑलराइट, जहाँ कहीं भी आप जो अपनी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस को यूज़ कर रहे हैं, मेक श्योर ओवरलोडिंग ना हो. ओवरलोडिंग होने का मतलब जितना अमाउंट चाहिए किसी एक बॉडी को, ठीक है, किसी एक इलेक्ट्रिकल अप्लायंस को वर्क करने के लिए, उस अमाउंट से ज़्यादा करंट अगर उस बॉडी को मिलता है, अगर उस इलेक्ट्रिकल अप्लायंस को मिलता है, तो फिर उसके डिस्ट्रॉय होने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं. कभी कभार घर में क्या होता है, जैसे किसी के घर में फ्यूज़ नहीं होता, ऑलराइट, तो क्या होता है, ज़्यादा वोल्टेज अगर आपके घर में आ जाए तो जनरली आपके जो इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस होते हैं जो उस वक्त वर्क कर रहे होते हैं वो क्या हो जाते हैं, बर्न हो जाते हैं. ऑलराइट, इसे हम हिंदी में फुक जाना भी कहते हैं. इलेक्ट्रिकल अप्लायंस जो है वो बर्न हो जाते हैं एंड डेफिनेटली दे डिस्ट्रॉयड इट, राइट. सो मेक श्योर देयर इज प्रॉपर वायरिंग, नो लूज कनेक्शंस, मेक श्योर देयर इज प्रॉपर अर्थिंग, देयर इज नो ओवरलोडिंग एंड गुड वायर शुड बी यूज, राइट. प्रॉपर इंसुलेशन वायर आपको यूज़ करने चाहिए, ऐसे नहीं कि कोई भी लो क्वालिटी आप वायर्स यूज़ कर लें, दैट शुड नॉट हैपन एट ऑल. ऑलराइट, मेक श्योर यू डू दैट, दैट देन ओनली यू आर एबल टू सेफ फ्रॉम द इलेक्ट्रिसिटी. ऑलराइट, नाउ लेट्स मूव ऑन टू द सेफ्टी मेजर्स. ऑलराइट, व्हाट सेफ्टी मेजर्स यू कैन टेक टू सेव योर सेल्फ फ्रॉम इलेक्ट्रिसिटी, द यू कैन से द मोस्ट यू कैन से डेंजरस इफेक्ट्स ऑफ द इलेक्ट्रिसिटी. Alright, so number one thing, the wires used in the circuit should be of good quality and with good insulation. Good insulation kis liye bola gaya hai? Good insulation is liye bola gaya hai ki aap jab kabhi usko touch kare to aap tak current nahi pahunche. Insulation ka kaam hi yahi hota hai. Remember we have studied the insulators. Insulators kya hote hain? Aise substances jo electricity ko khud mein se pass hone nahi dete, right? तो अगर इंसुलेशन वहाँ होगा, प्रॉपर इंसुलेशन अगर वहाँ होगा, तो क्या होगा, जो करंट कॉपर वायर में से जा रहा है, राइट, वो इंसुलेशन के थ्रू आप तक नहीं पहुँच पाएगा. ऑलराइट, सो देयर हैज़ टू बी द प्रॉपर इंसुलेशन. अगर प्रॉपर इंसुलेशन होता है तो आपको करंट लगने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं. मेक श्योर यू यूज़ द क्वालिटी वायर्स एंड मेक श्योर देयर शुड हैपन बी द करेक्ट, यू कैन से, इंसुलेशन ओवर द वायर्स. ऑलराइट, नेक्स्ट आप देख सकते हैं, डिफेक्टिव एंड डैमेज प्लग सॉकेट्स एंड स्विचेस मस्ट बी इमीडिएटली रिप्लेस्ड. रिमेंबर दिस, ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप किसी स्विच को ऑन कर रहे हो और आपको करंट लग जाए, नहीं होना चाहिए, बिकॉज स्विचेस शुड बी मेड अप ऑफ अ प्रॉपर, यू कैन से, इंसुलेटर. वो बहुत ही अच्छे क्वालिटी का प्लास्टिक से बना होता है. मेक श्योर कोई आप डिफेक्टिव पीस नहीं लेकर आए हैं, आप बहुत ही एक अच्छा, यू कैन से, प्रॉपर वर्किंग वाला अगर आप लेकर आते हैं प्लग सॉकेट्स, राइट,
then use them, but make sure do not buy the defective one because it can cause you a dangerous things, right? So make sure कि आप क्या करें, defective pieces को बिल्कुल भी use ना करें, और अगर गलती से defective बाद में बन गया है, make sure you replace them, all right? Next देखिए, all connections in plugs, switches and socket must be made of proper insulating material. जितने भी connections हैं, वो proper insulating material के होने चाहिए. बिकॉज अगर उन कनेक्शंस को आप छू लेते हैं तब प्रॉपर इंसुलेशन नहीं होने की वजह से आप तक इलेक्ट्रिक करंट जो है पहुंच सकता है एंड इट कैन डेफिनेटली डैमेज यू राइट दैट्स व्हाई यू मेक श्योर कि जितने भी कनेक्शंस हैं वो प्रॉपर इंसुलेशंस के हों आइदर वो सॉकेट के हों प्लग्स के हों एनीथिंग राइट मेक श्योर यू डू दैट नेक्स्ट देखो एक्सटेंशन कॉर्ड्स मस्ट बी नॉर्मल नॉट बी ओवरलोडेड एंड मस्ट बी रेगुलरली टेस्टेड एक्सटेंशन कॉर्ड्स क्या होते हैं जिसको आप स्विच में लगाते हैं और इट प्लग इन करते हैं स्विच में एंड देयर इज अ बोर्ड ऑफ सेवरल यू कैन से सॉकेट्स ऑन विच यू कैन प्लग इन सेवरल प्लग्स राइट तो इसमें क्या होता है एक ही स्विच से यू आर कनेक्टिंग सो मच थिंग्स लाइक डिफरेंट थिंग्स राइट हो सकता है एक जगह पे आप बहुत सारे कंप्यूटर्स यूज कर रहे हैं तो यू आर कनेक्टिंग लाइक दैट सो इन दैट केस देयर मस्ट बी द केस ऑफ ओवरलोडिंग राइट तो उसकी वजह से क्या होता है इट कैन डैमेज और इट कैन डेफिनेटली क्रिएट अ शॉर्ट सर्किट ऑल्सो राइट सो मेक श्योर दैट यू डू नॉट डू दैट मेक श्योर जितना भी नेसेसरी अमाउंट है सिर्फ उतना ही यूज़ करें ओवरलोडिंग करने से इट कैन हार्म योर डिवाइसेस ऑन योर अप्लाइंसेस ऑलराइट एंड दे शुड बी टेस्टेड ऑल्सो एक्सटेंशन कॉर्ड्स को टेस्टेड भी करना चाहिए अगर वो कोई डिफेक्टिव मटीरियल निकल जाता है तब नुकसान आप ही के अप्लायंसेज को होगा राइट दैट्स व्हाई मेक श्योर इट इज़ रेगुलरली टेस्टेड Now, next one देख सकते हैं switches and plugs should not be touched with wet hands. Do not do that. Wet hands से आपको नहीं touch करना है. The reason is that कि भाई if you do that, alright, अगर आप उसको wet hands से touch कर लेते हो तो wet hands में क्या होगा? Water can conduct electricity, due to which electricity can reach up to you and definitely they are going to do the damage. So make sure you do not handle that all. Alright, make sure you wipe your hands out, you dry your hands out, then only you can touch the switches and all plugs, right? Next, देखियो, the main switch should be immediately switched off in case of fire and short circuit. That is the must thing you should do. अगर कभी आपके घर में short circuit जैसा कुछ हो जाता है, ठीक है? अगर कहीं पर आग लग जाती है, short circuit हो जाता है, तो सबसे पहला काम क्या करना होता है? You definitely switch off the main switch of your house, ठीक है? वो आपको कहाँ मिलेगा? Main switch आपको कहाँ मिलेगा? Meter के पास मिल सकता है, right? मेक श्योर जहां पर भी आपके बाहर से इलेक्ट्रिसिटी आ रही है आप उस स्विच को जाके ऑफ कर दें ठीक है दैट शुड बी द फर्स्ट स्टेप व्हेन एवर अ शॉर्ट सर्किट और समथिंग हैपेंस राइट दैट इज द मेन थिंग यू शुड रिमेंबर ऑलराइट नेक्स्ट देखो ऑलवेज यूज अ सेफ्टी फ्यूज ऑफ प्रॉपर रेटिंग एंड मटीरियल इन एन इलेक्ट्रिक सर्किट आपके घर में जो भी इलेक्ट्रिक सर्किट्स हैं उनमें ये इंश्योर करें कि एक प्रॉपर रेटिंग का फ्यूज होना चाहिए राइट जैसे कि आपके इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस लेट्स से 7 एम्पियर का करंट जो है यूज करते हैं राइट तो आपको जो फ्यूज लगाना है वो भी 7 एम्पियर का लगाना है ताकि जब कभी भी 7 एम्पियर से ज्यादा का करंट आए तो फ्यूज क्या करेगा फ्यूज मेल्ट हो जाएगा और आपका इलेक्ट्रिक अप्लायंस बच जाएगा ठीक है So make sure you use a good rating fuel and fuse, right? तो basically जितना आपको चाहिए amount, उतना ही amount का fuse लगाएं ताकि आपके जो electrical appliances हैं, आपके जो electrical circuits हैं, वो safe रहें, alright? Now let's see the next one. All appliances must be properly earthed. Properly earthed होना चाहिए कि ताकि जो extra current आता है, वो metals के through आपको ना लगे, alright? जो extra current है, वो earth में चला जाए. That why this earthing is needed. Extra current अगर गलती से भी आपके घर में आ जाता है तो that should be go into the earth. Alright? That should not be touched by you on anything. Right? To make sure कि जितने भी appliances आपके घर में वो properly earthed हों. Alright? Now next, rubber sole shoes should be worn while repairing electric circuit. This protects the body from electric shocks. आपके घर में अगर कभी electricians आते हैं, alright? या फिर आप कभी कोई electricity का काम करने की कोशिश करते हैं Make sure either you wear rubber shoes, either you wear rubber chappals. Alright, make sure you do that. Because rubber क्या करता है? Insulation provide करता है. Due to that insulation, क्या होता है? आपके body को electric shock लगने की जो tendency है, वो खत्म हो जाती है.
Alright, so make sure whenever you handle electrical appliances or you are doing some electrical work, make sure you do that, you wear the chappals, alright? That should be the rubber one, not the plastic one. Alright, you can definitely use the plastic one also, but make sure that you do that. ठीक है, आपके घर में अगर कोई इलेक्ट्रीशियंस आते हैं एंड वो कोई लापरवाही दिखाते हैं, मेक श्योर यू टेल देम कि वेयर दीज चप्पल्स और द रबर शूज सो दैट दे आर सेफ फ्रॉम द इलेक्ट्रिक शॉक्स. ऑलराइट, दैट इज विल बी द नेसेसरी थिंग यू कैन डू. अब देखिए, द इनसाइड ऑफ द सॉकेट इज मेड ऑफ कंडक्टिंग मटीरियल एंड देयरफॉर मस्ट नॉट बी टच्ड. कभी भी सॉकेट के अंदर जो 3 पिंस का सॉकेट होता है जिसके अंदर आप प्लग इन करते हैं, ऑलराइट, उसके अंदर का पार्ट जो है वो मेटालिक होता है. ऑलराइट, और वहाँ पे करंट जो है वहाँ पर रहता है, प्रेजेंट रहता है वहाँ पे करंट. मेक श्योर यू डू नॉट टच दैट. ऑलराइट, मेक श्योर यू डू नॉट टच दैट, बिकॉज एक तो क्या है, कंडक्टर है एंड दैट कैन डेफिनेटली गिव यू द इलेक्ट्रिक शॉक. ऑलराइट, तो मेक श्योर यू डू नॉट टच दैट. मेक श्योर यू हैंडल ऑल द इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस विद वेरी मच केयर. ऑलराइट, जितनी भी बातें मैंने आपको बताई, जितने भी सेफ्टी मेजर्स मैंने आपको लेने के लिए जो हैं बताए हैं, वो सभी आपको लेने हैं, बिकॉज यू कैन बिकम अ स्मार्ट स्टूडेंट ओनली बाय नोइंग द एक्चुअल थिंग्स. ऑलराइट, मेक श्योर यू लर्न दम. ऑलराइट, नाउ लेट्स डू सम क्वेश्चंस. सो दीज आर द क्वेश्चंस वी आर गोइंग टू स्टडी. ऑलराइट, तो देखो पहला क्वेश्चन क्या बोलता है. If two ends of a wire are dipped in distilled water, the compass needle brought near the circuit will deflect or not? सबसे पहले तो तुम मुझे ये बताओ, distilled water के अंदर जब electric current जाता है तो क्या, आप मुझे बताओ, क्या वो conduct करता है, क्या वो conduct करता है? Will it break the circuit? Will it not break the circuit? You need to tell me. Alright? So देखो, जब कभी भी टू एंड्स ऑफ अ वायर को जब आप डिस्टिल्ड वाटर में जो है डालते हैं, तो उस वक्त क्या होता है, डिस्टिल्ड वाटर की वजह से, बिकॉज दैट डज नॉट कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी, ड्यू टू विच वट हैपन्स, क्योंकि वो कंडक्ट नहीं करता इलेक्ट्रिसिटी, उसी की वजह से क्या होगा, इलेक्ट्रिक करंट को प्रॉपर एक क्लोज सर्किट नहीं मिलेगा, इट विल नॉट फ्लो, ड्यू टू विच, बिकॉज इट विल नॉट फ्लो, तो जो कंपास नेडल है वो कोई डिफ्लेक्शन नहीं दिखाएगी. ऑलराइट, बिकॉज इन मैग्नेटिक फील्ड आई हैव टोल्ड यू, इन मैग्नेटिक इफेक्ट आई हैव टोल्ड यू कि जो करंट कैरिंग कंडक्टर होता है उसके आसपास एक क्या होता है, मैग्नेटिक फील्ड होता है. राइट, जब यहाँ पे करंट होगा ही नहीं तो मैग्नेटिक फील्ड भी नहीं होगा, ड्यू टू विच जो कंपास है वो आपको जो है डिफ्लेक्शन नहीं दिखा पाएगा. ऑलराइट, सो वी कैन डेफिनेटली से नो. ऑलराइट, एन इलेक्ट्रिक करंट प्रोड्यूसेस व्हाट? An electric current produces magnetic fields, magnetic effect, chemical effect, and also the heating effect. All right, so you can write name of the all the effects here. ठीक है? On which principle does the electric bell works? मैंने बताया था. कौन से principle पे electric bulb work करता है? I told you there are 3 effects of the electric current, but this electric bell works on the magnetic effect of electric current. All right, it always do the magnetic effect of electrical current. It works on the magnetic effect of electric current. Alright. Next, 4 dekho. When does an electric bell ring? Kab wo bajti hai? When you make sure that current is flowing through the electromagnet. Alright. Jab electromagnet ke through current jayega, wo electromagnet will get the property of attracting. And then when it will be giving the attracting property, tab kya hoga? It will attract the iron strip. Due to which you get a sound when the striker strike the gong. Alright, that comes in the working of the electric bell. Now, dekho, what do you mean by electrolyte? Electrolyte is a solution through which electric current passes. Alright, so let me write here. Electrolyte is a solution which conducts electricity, which conducts electricity Alright, so we have answered these questions. Make sure you write the answer of each and every question. Alright, सो देखो, हम लोगों ने हमारा पूरा चैप्टर फिनिश कर लिया है. राइट, वी हैव डन एवरीथिंग, वी हैव स्टडीड एवरीथिंग वी नीडेड टू अंडरस्टैंड,
And in the next lecture, we are revising the whole chapter. All right, so you make sure that you make notes proper. All right, arrange कर लीजिए. आप भी revise पहले से करके आए, तब आपको और भी ज़्यादा समझ में आएगा. कोई भी चीज़ छूटेगी वो हम लोग सही कर लेंगे. All right, then हम लोग अपने lecture को end करते हैं. So thank you so much for watching the video. Please like it, share it, subscribe it, and definitely click on the bell icon so that you will remain notified for the upcoming videos. Also, do not remember to comment in the comment section and follow us on our Telegram channel. Thank you so much.